मतलब मुझे ना एक क्यूब चाहिए था, उसमें ना 2 माइक लगाना चाहिए, 2 माइक और एक एडिशनल क्यूब केस, केबल नहीं, क्यूब साउंड बॉक्स। So you can connect with 2 mics. No, I don't know particular model that you can suggest, but my budget is around 10,000 rupees. Anything you can suggest? I can quote. या ये हो गया है अब ऑन। और इसका पाइच लगाते हैं, ये इसका पाइच है, तो पाइच लगा लिया है। मूवी एफएक्स हैंगे इसका, अब ये बजाते हैंगे। ये वो जब कोई चलता है ना फिल्मों में, भागने की आवाज आ गई, टक टक, दरवाजा खुल गया।